हेलो दोस्तों, आज हम ये डीटीएच का रिसीवर रिपेयर करने वाले हैं क्योंकि इसमें वॉल्यूम नहीं आ रही है। तो हम इसको रिपेयर करेंगे और आपको फुल वर्क बताएंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। तो हम इसमें एवी लीड लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है रिसीवर में। तो हम इस सेट टॉप बॉक्स को रिपेयर करने वाले हैं। तो हमारा पूरा वीडियो देखते रहिए। हम इसकी मदद से, बुर्श की मदद से इसको साफ कर लेंगे पहले। तो हमारी यह साउंड आईसी होती है, हम इसको चेंज करने वाले हैं। तो तो हम एसएमडी को ऑन कर लेते हैं। हम इसको रखेंगे 350 पे। एयर है हमारी साढ़े तीन पे। एयर है हमारी 3.5 पे। तो हम इसको निकाल लेते हैं। तो हमारी रेजिस्टेंस हिल गई है। तो पुराने कार्ड में से हम निकालेंगे साउंड आईसी को और फिर इसमें लगाएंगे। तो अब ये आईसी हम इसमें लगाएंगे। तो हम थोड़ा सा पेस्ट लगा लेते हैं इसमें। तो हमने ये आईसी डाल दी है इसके अंदर। तो हमने ये आईसी डाल दी है इसके अंदर।
और हम अब इसको चला के देखने वाले हैं कि साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा। की चपेट में आकर देश भर में तो पशुओं की हमारा मौत हो रिसीवर रही है। चल चुका है। अब तक 70,000 से ज्यादा पशुओं की मौत हुई है। सबसे ज्यादा राजस्थान में 37,000 गोवंश की मौत। देखिए हमारा गुजरात में लंपी बीमारी से टीवी 4,000 गोवंश की मौत हुई। टीवी यूपी में चल चुका है। 8,000 से तो ज्यादा हमारी गोवंश की साउंड मौत आईसी हुई। वहीं चेंज पंजाब करने में पर 4,000 हमारा और रिसीवर सही हरियाणा हो में गया है। 2,000। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब व लाइक कीजिए दोस्तों, ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे।